हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। मैं बैठा हूँ अभी ओरा के SCNG यानी कि हुंडई ओरा में मैं अभी बैठा हूँ और यहाँ पर जो है डैशबोर्ड में से आ रही है टुंग टुंग वाली आवाज आप लोग सुन सकते हो। यहाँ पर नए नए ड्राइवर होते हैं, उनको जो है कुछ ऐसे गिने चुने लोग होते हैं, उनको जो है नहीं पता होता है कि ये टुंग टुंग करके साउंड क्यों बजती है, बीप क्यों बजती है। तो उसका कारण मैं आप लोगों को बताता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने अभी सीट बेल्ट नहीं पहनी है, तो उसी वजह से जो है ये टुंग टुंग वाली आवाज आ रही है। मैं आप लोगों को जो है सीट बेल्ट पहन कर दिखाता हूँ। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो जैसे ही मैंने सीट बेल्ट लगाया और जो है अपने टुंग टुंग वाली आवाज भी गायब हो गई और मीटर में से जो सीट बेल्ट का सिंबल है वो भी चला गया। तो जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।